हेलो एवरीवन। मेरे को ना कल मार्केट में एक बंदा मिला, तो उसकी गाड़ी में से हमिंग की नॉइज़ आ रही थी, सेम टाटा हैरियर ईवी। तो एक्चुअली में ये कोई इशू नहीं है, ये इसमें ना फीचर है टाटा हैरियर ईवी में और बाकी ये ईवी में भी, कि AVAS है, ऑटोमेटिक व्हीकल आर्टिकुलेटेड साउंड सिस्टम, ऐसा कुछ करके है इसकी फुल फॉर्म। तो ये हम ऑफ़ कर सकते हैं। तो मुझे लगा कि मेरे को ये इन्फॉर्मेशन शेयर करनी चाहिए। तो उसमें कुछ नहीं है, यहाँ पे जाना है सेटिंग्स में। तो सेटिंग्स में जाके इसमें AVS का ये आएगा। अब जैसे मैं अब गाड़ी चलाऊँगा तो मुझे नहीं पता कि माइक्रोफोन में वो आवाज़ आ रही है, बट ये क्या करता है, ये 20 की स्पीड तक ही काम करता है। 20 की स्पीड से जैसे ऊपर जाओगे तो ये आवाज़ आनी बंद हो जाती है। ये एक्चुअली गवर्नमेंट रेगुलेशंस के लिए है कि आपको ये फीचर देना है। तो यहाँ से हम इसको बंद कर सकते हैं। अब कोई आवाज़ नहीं आएगी। अब जैसे मैं गाड़ी नीचे भी लेकर आ रहा हूँ 20 से, तो कोई आवाज़ नहीं आएगी। पर अगर मैं यहाँ से इसको ऑन करता हूँ, देखो आवाज़ फिर आने लग गई। अब ये 20 के बाद बंद हो गई। अब अगर मैं इसको बंद कर दूँगा यहाँ से, तो ये फिर आवाज़ गायब हो जाएगी।